हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अनीता गैस किचन में। तो आज हम बनेंगे गेहूं के आटे से बहुत ही महंगी रेसिपी। सच में दोस्तों, ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए हेल्दी और टेस्टी भी है। खांसी जुकाम कमजोरियों में भी सारे चीज में आपको फायदे मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम एक मिक्सिंग बाउल लिए हैं और इसमें डाल लेंगे 1 कटोरी गेहूं का आटा। तो आप यहाँ पे जितना बनाना चाहते हैं तो उसी हिसाब से गेहूं का आटा लीजिएगा। 2 चम्मच यहाँ पे हम सूजी डाल लिए हैं। एक बार मिक्स कर लेंगे दोनों चीज को। और यहाँ पे हम ले लेंगे घी। तो घी यहाँ पे हम 2 बड़ी चम्मच से घी लिए हैं। यहाँ पे हम 1 चम्मच के करीब अभी घी डाल रहे हैं। इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो घी से बहुत ही अच्छा मोयन आते हैं। और इसको मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से मसल मसल के खूब अच्छे से मिक्स करिएगा। तो मिक्स करने के बाद इस तरीके से हम हाथों में दबाएंगे तो ये देखिए इस तरीके से बनने लग जाएगी ना। तो समझ लीजिए कि इससे हमें और ज़्यादा घी नहीं डालना है। तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं ज़्यादा कम। यहाँ पे हम कम से कम घी में बनाना बताते हैं, सिखाते हैं, ताकि आपको बनाना हो तो कम घी में भी आप इसको बना सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम गुनगुना सी पानी लेंगे, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं और ठंडा भी। गुनगुना कर लिए हम पानी को और इसमें हम डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। और टाइट डो यहाँ पे हमें लगाना है, यानी कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना, बहुत ज़्यादा भी टाइट नहीं करना, लेकिन हल्का सा टाइट ही डो रखिएगा यहाँ पे। इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमने टाइट डो रखे हैं। तो अब चलिए हम अगला तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, रोटी बेल लेंगे। यहाँ पे हम एक ही रोटी, देखिए एक लोई हुआ है हमारा। एक रोटी से कम जो हम बना रहे हैं ना, ½ केजी हमारा से ज़्यादा बन के तैयार होगा। आप सोच रहे एक रोटी में ½ केजी कैसे, तो दिखाते हम आगे आपको। अब यहाँ में हम कुछ और मिक्स भी नहीं करेंगे। देखिए एक रोटी में सिर्फ हमें ½ केजी मिल जाएगी। यहाँ पे अच्छे से हम क्या करेंगे ना, बढ़िया सी रोटी बेल लेंगे। एक मोटी सी रोटी बेलना है, बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं करिएगा। और एक ही रोटी इसलिए हम बेल रहे हैं ताकि हमें यहाँ पे मोटा रोटी मिल जाए। यहाँ पे हम इस तरीके से देखिए कितना मोटा रोटी तैयार की है बेल के। अब चलिए अगला तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक तावा लिए हैं। आप यहाँ पे पैन भी ले सकते हैं, कढ़ाई भी ले सकते हैं। और तवा के ऊपर रख दिए हैं और गैस को अभी हम फिलहाल में लो रखे हैं क्योंकि इसमें हमें होस्ट करना है। तो यहाँ पे हम स्केच का जो कवर होते हैं ना, वही लिए हैं। आप यहाँ पे उंगली से भी कर सकते हैं। और इसमें हम क्या करेंगे ना, छोटे छोटे होस्ट कर देंगे एक तरफ से। तो आप जितना नजदीक करना चाहते हैं तो उतना नजदीक कर दीजिएगा ताकि अच्छे से पक जाए। होस्ट करने से क्या होगा ना, अच्छे से पक जाए, क्योंकि हम बीच में जो घी भरेंगे ना तो ये अच्छे से पक जाएगी। तो इसी तरीके से होस्ट कर लेना है सारा पूरे रोटी में। तो आप अभी क्या करना है, तो गैस को लो ही रखिएगा, नहीं तो गर्म लगेगी, फिर आपको होस्ट करने में दिक्कत आएगी। और होस्ट करने के बाद यहाँ पे जो हमारी बची हुई घी थी ना, उसी घी से हम क्या करेंगे ना, भर देंगे। यहाँ पे आपको 3 से 4 चम्मच करीब घी लगेगी, बहुत ज़्यादा घी भी नहीं लगेगी। और इतना टेस्टी हेल्दी ये हमारा रेसिपी तैयार होगी बनके, आप सोच भी नहीं सकते हैं। सारे होल्स में घी भर लेंगे और 1 मिनट के लिए इसको हम ऐसे ही सीखने देंगे। मीडियम कर देंगे गैस को और 1 मिनट सीखने देंगे। 1 मिनट बाद हम इसको पलट लेंगे। यहाँ पे हमें कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए सेकना है, अच्छे से पकाना है, ताकि दोनों तरफ से अच्छे से सीख जाए। और ऊपर से भी हम थोड़ा सा घी डाल रहे हैं, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको स्किप कर सकते हैं। तो जितना ज़्यादा आप घी डालना चाहते हैं इसमें रेसिपी में, आप डाल सकते हैं अगर आपके पास है तो दोनों तरफ से हम अच्छे से सीख लिए हैं 3 से 4 मिनट के लिए। अच्छे से ये देखिए सीख गया है। अब इसको हम क्या करेंगे ना, एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक थाली में यहाँ पे हम ले लिए हैं। अब इसको हम छोटे छोटे टुकड़े में कर देंगे ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। ये हल्का सा भी गर्म है, इसको हम तोड़ लेते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ये ठंडा होने के बाद हम क्या करेंगे, इसको बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया तरीके से पीसेस हो जाते हैं। अगर आप देसी तरीके से इसको बनाना चाहते हैं तो आपके पास अगर ओखली है तो उसमें डाल के इसको कूट लीजिएगा, तो एकदम देसी तरीके से तैयार होगी। बट हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, मिक्सी की जार में डाल लेते हैं। आजकल कौन उतना तामझाम करते हैं, तो इसलिए झटपट में जो चीज़ तैयार हो जाए वही करते हैं। लेकिन देसी तरीके से बनेंगे ना तो और ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अगर ओखली है तो आप ज़रूर कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसको हम क्या करेंगे, एक बार चला लेंगे ताकि हमें यहाँ पे दरदरा सी चूरन तैयार मिले। ये देखिए कितना बढ़िया सी दरदरा सी लग रहा है ना, लग ही नहीं रहा कि हम गेहूं के आटे से तैयार किए हैं। ये इतना दरदरा सी बनते हैं। कितना बढ़िया चूरन तैयार है। तो चलिए हम अगला तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे हमें पैन लिए हैं
आप यहाँ पे कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और थोड़ी सी घी डाल दिए हैं। यहाँ पे हम 1 कटोरी से कम ही लिए हैं गुड़। तो गुड़ को हम बारीक कट कर लिए हैं और जितना बारीक हो सके कट कर लीजिएगा ताकि मेल्ट करने में आसानी हो, जल्दी से मेल्ट हो जाए। तो हमें यहाँ पे तकरीबन 1 मिनट से ही कम ही लगा है मेल्ट करने में। देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट होने लग गया है, 1 मिनट अभी हुआ भी नहीं है। थोड़ा बहुत गुठलियाँ इस तरीके यहाँ से पे जब मसल गुड़ मसल के अच्छे मेल्ट से कर मिक्स लेते हो हैं। जाए, इस तरीके से हो जाए, तो अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसको चूरन में डाल लेना है। तो चलिए फटाफट से गर्मा गर्म हम इसको चूरन में डाल देते हैं। तो ठंडा नहीं करना है आपको, गरम गरम ही चूरन में डाल लेना है। तो आप यहाँ पे सौंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा ना, खांसी में भी और जुकाम में भी फायदे मिलेगी। बट हमारे पास अभी नहीं था तो इसलिए हम नहीं डाले हैं। कुछ ड्राई फ्रूट ले लिए, काजू बादाम पिस्ता बारीक कट करके। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो वो डाल सकते हैं सारे चीज, ताकि इससे और ज्यादा हेल्दी टेस्टी बन जाए। और सारी चीज डालने के बाद हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे स्पैचुला की मदद से, ताकि अभी हल्का सा गर्म है ना, मिक्स कर लेंगे, हल्का सा ठंडा हो जाए। उसके बाद क्या करना, हाथ से मसल लेंगे अच्छे से, ताकि जो गुड़ है ना सारे चीज में अच्छे से सारे चीज मिक्स हो जाए और अच्छे वाला बाइंडिंग आ जाए। अगर बाइंडिंग नहीं आ रहा है अच्छे से तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी घी डाल लेना है। तो वैसे हमारे में अच्छे से बाइंडिंग आ जाते हैं, जरूरत नहीं पड़ते हैं। अच्छे बाइंडिंग आ जाए उसके बाद हमें लड्डू तैयार कर लेना इस तरीके से। तो आप यहाँ पे लड्डू का साइज छोटा बड़ा रख सकते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया सी लड्डू हमारा बनके तैयार हो गया है। तो इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो बहुत ही आसान तरीके से ये बहुत ही टेस्टी लड्डू तैयार हो जाते हैं। तो अब हम आपको तोड़ के भी दिखा देंगे। तो बाकी का सारा लड्डू तैयार है। अब तोड़ के दिखाते कितना बढ़िया दानेदार, कितना देखने में भी काफी सुंदर लग रहे हैं, खाने में भी ज्यादा टेस्टी और हेल्दी है। खांसी जुकाम कमजोरी जो भी आपके शरीर में लग रहा है तो आप इस रेसिपी को जरूर बनाएं, क्योंकि अभी इस टाइम में जो है मौसम चेंज होने वाले हैं। तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें, बच्चे बड़े सभी खाएं, एंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट। थैंक यू, बाय बाय। कल फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ।